ये नीचे जो जोड़ी है इसका नाम क्या है? लोटिनो। तेज बोलो। लोटिनो लोटिनो। मुझे तो नाम नहीं आ रहा भाई इसका सही। लोटिनो। लोटिनो है नाम है इसका। कितने की जोड़ी है? ये 3500 रुपए की जोड़ी है। और ये जो ऊपर है ये 2200 रुपये जोड़ा। ये 2200 रुपए की जोड़ी है। भाई कितने की जोड़ी है? 450 रुपए की है ये जोड़ी ना। जानी जानी ऐसे ही ले ये कितने का है? 3000 रुपए का देसी है, हैं? ये लकी शोपीस कबूतर है भाई। ये कितने के? 1200 की। 1200 रुपए की जोड़ी है। और ये जो नीचे रखे ये भी 2400। ये 2400 रुपए के हैं जोड़ी है। ये भी शोपीस है। बाबा इन कबूतरों का नाम क्या है? ये लक्के कबूतर है। कितने की जोड़ी है? भाई ये 1200 की जोड़ी है। ये देख लो आप अच्छे तरीके से। कितने खूबसूरत है। मेहरबानी। परिंदों की मार्केट तो बहुत छोटी सी है, पर ये है कि जो थोड़ा बहुत शौक रखते हैं कबूतर ज़्यादा मिलेंगे आपको, और जो ऑस्ट्रेलियन तोते कहलाते हैं वो ज़्यादा मिलेंगे, और जो है ना अपने मुर्गे वगैरह जो होते हैं वो ज़्यादा मिलेंगे, पर सस्ते रेटों में आपको मिल जाएंगे। आप ज़रूर आएँ यहाँ, ठीक है। और